सनातन धर्म एक ऐसा धर्म है जिसको मानने वाले ऐसे अंधभक्त हैं जिन्हें जितनी मर्जी अजीब और अटपटी कथा सुना दो वो फिर भी उस पर विश्वास कर लेते हैं। ऐसी ही बकवास कथा ये भी है कि जब शिव ने अपनी पत्नी का क्रोध खत्म करने के लिए उसी के पुत्र का रूप धारण कर लिया और अपनी ही पत्नी को माँ माँ कहने लगे। ये कुछ नया नहीं, सनातन धर्म में कृष्ण ने भी अपनी माँ यशोदा के साथ रास लीला रचाई थी। सच में ये सनातन मजहब नहीं, एक इंसेस्ट लवर रिलीजन है। आज से महादेव का ये रूप बटुक अवतार कहा जाएगा। स्वामी, अपने वास्तविक रूप में लौट आइए।